वेलकम बैक स्टूडेंट्स. टुडे वी विल स्टार्ट विद द टॉपिक फ्रैक्शन. फ्रैक्शन क्या होता है? इट इज अ पार्ट ऑफ अ होल. कोई एक प्रोडक्ट है या कोई भी सामान है, उसका कोई पार्ट्स करना. दैट इज फॉर एग्जांपल एक बॉक्स है, ठीक है. अगर उस बॉक्स का हम लोग चार पार्ट करें, ठीक है, राइट. ये हो गया 1 2 3 4, टोटल फोर पार्ट हो गए. इफ यू सेट वन ऑफ द पार्ट, ओके, तो what will be the fraction of this? So we will say that how many parts are seated. So it is 1 out of 4. One part is seated and how many total parts are there? 1 2 3 4. So we will say that 1/4, that is 1 out of 4 are seated portion. Okay, now this 1/4 we will study. What is this 1, what is this 4, and what is this line called? Okay. 1/4 or 1/4. This 1 is the numerator. Okay. This line, okay. This line is called the division bar. This is division bar. And this 4 is called the denominator. So the value that will be above the division bar, that will be called numerator. The value or the numbers which is below the division bar is called the denominator. Okay. Now we will study about the like fraction and unlike fraction. Okay. Like and unlike fraction. Okay. In like fraction, denominator will be same. Okay. Denominator will be same. For take an example, like 1/4 or 1/4, 2/4, 3/4. So here you will see that this is called the denominator and this is called the upper part is called the numerator. Okay. So in like fraction, denominator will be same. So here, which is the denominator? This like 4, 4 and 4. So here all the denominator are same. That is why all this 1/4, 2/4 and 3/4, we can see that it is a like fraction. What will be a like fraction? It will be reverse. Like denominator will not be same. Okay. Unlike fraction, denominator will be different. Okay. The case of unlike fraction will say denominator will be different. Like 2/4, 5/6, 7/8. So here you will see that denominator are different. So here denominator are 4, 6 and 8. So all are different. So we will see that it is a unlike fraction. So what is like? Like in which denominator will be same. Agar denominator agar same hoga, to wo hamara like fraction hoga. Agar denominator agar mera different hoga, to wo hamara unlike fraction hoga. Now we will study about the proper, improper and mixed fraction. First one is proper fraction. Okay. So which fraction will be called proper? Okay. Numerator will be less than denominator. Okay. So in a fraction, in any fraction, if numerator, the value of numerator is less than the denominator, like 3/4. Okay, this is the numerator and this is your denominator. Okay, so if numerator will be less than denominator, agar numerator ka value hamara denominator se chota hai, to wo hamara kya ho jayega? That is proper fraction. Okay, if numerator
इज लेस देन डिनोमिनेटर. ठीक है, यहाँ पे न्यूमरेटर क्या है, थ्री. थ्री इज लेस देन फोर. यस, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, प्रॉपर फ्रैक्शन. ओके, नाउ इन द केस ऑफ इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन न्यूमरेटर विल बी मोर देन डिनोमिनेटर. ओके, लाइक टेक एन एग्जाम्पल, 5/2. हियर दिस 5 इज न्यूमरेटर एंड दिस 2 इज डिनोमिनेटर. इफ न्यूमरेटर इज ग्रेटर देन डिनोमिनेटर, अगर न्यूमरेटर बड़ा होगा न्यूमरेटर से, लाइक हियर 5 इज ग्रेटर देन 2, तो ये हमारा क्या हो गया, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन. सो प्रॉपर फ्रैक्शन और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में डिफरेंस क्या है, अगर न्यूमरेटर छोटा रहा डिनोमिनेटर से तो वो प्रॉपर फ्रैक्शन होगा, और अगर न्यूमरेटर मेरा बड़ा होगा डिनोमिनेटर से तो वो हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होगा. ओके, नाउ कम्स टू मिक्स्ड फ्रैक्शन. फ्रॉम द वर्ड इट सेल्फ मिक्स्ड, मिक्स्ड मतलब क्या हो गया, कोई चीज का कॉम्बिनेशन होगा. ठीक है, तो इस मिक्स्ड फ्रैक्शन में क्या होता है, इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ नेचुरल नंबर एंड प्रॉपर फ्रैक्शन और सिर्फ फ्रैक्शन. इन मिक्स फ्रैक्शन इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ नेचुरल नंबर एंड अ फ्रैक्शन. टेक एन एग्जाम्पल, 7. If it is asked how many parts are shaded, so this whole is shaded, this whole is shaded, and in this 1 out of 3 are shaded. So here how many boxes are there? 1, 2, 3. Out of 3 only one part is shaded. So we'll say that 1 out of 3 is shaded. So this whole is shaded. 1 plus 1. How this 1 came? How many are shaded? 3. Out of 3 टोटल, सो 3/3 इज इक्वल टू 1. तो ये हमारा क्या हो गया, 1. ये क्या है, टोटल बॉक्स इसमें कितने हैं, 3. एंड हाउ मेनी पार्ट्स आर सेडेड, दैट इज 3 out of 3 आर सेडेड. सो 3/3 इज इक्वल टू 1. तो ये हमारा क्या हो गया, 1 plus 1. और इसमें क्या कितने सेडेड है, 1 part out of 3. सो 1 plus 1 हमारा क्या हो गया, ये 2. 2 plus 1/3, दैट इज 2 1/3. सो दिस इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ नेचुरल नंबर एंड द फ्रैक्शन. ये होता है हमारा मिक्स्ड फ्रैक्शन. ओके, नाउ वी विल सॉल्व सम क्वेश्चंस बेस्ड ऑन दिस. सो हियर इन दिस फर्स्ट क्वेश्चन, हियर इट इज आस्क्ड, राइट द फ्रैक्शन ऑफ शेडेड पोर्शन. ये सारे पिक्चर्स दिए हुए हैं, इसमें बताना है कि कितने पार्ट इसमें शेडेड है. ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग काउंट करेंगे हमारा ये बॉक्स में जो भी है हमारा स्क्वायर, इसमें टोटल कितने सारे पार्ट्स है. 1, 2, 3, 4. ओके, ओनली 4 पार्ट्स आई है, 1, 2, 3, 4. 4 है. सो दिस इज द टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स, वी विल राइट दैट इन द डिनोमिनेटर. वो हम लोग क्या लिखेंगे, डिनोमिनेटर में. अब हम लोग देखेंगे कितने पार्ट शेडेड है. 1, 2, 3. 3 पार्ट्स आर शेडेड, सो यू विल राइट दैट द न्यूमरेटर. सो 3 out of 4 आर सेडेड. नेक्स्ट हियर क्वेश्चन इज, टोटल 6 सर्कल्स आर हियर. ओके, आउट ऑफ दैट 6, सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, टोटल 6 आर देयर, सो यू विल राइट दैट इन द डिनोमिनेटर. हाउ मेनी आर सेडेड, 1, 2 आर सेडेड, सो यू विल राइट दैट इन द न्यूमरेटर, दैट इज 2/6. एंड द सर्कल इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Total 8 parts. So we will write that in the denominator. And how many parts are added? 1, 2, 3, 4. Okay, 4 parts are added. So we will write that in the numerator. Okay. So we will now see the next question. Okay. Now we have the second question. Find. So we have to find the value of this. 3/6 of 36. Of का मतलब होता है multiply. ठीक है. तो ये 3/6. 3/6 of की जगह हम लोग लिख देंगे multiply. 3/6 of 36. ठीक है. अब यहाँ पे क्या करना है? We have to divide this. ये जो हमारा 6 है. 6 के टेबल में 36 कितने टाइम्स में आता है? 6 टाइम्स में. So 6 is a 36. अब यहाँ पे क्या करना है? 3 × 6. ये जो हमारा 3 है ये 6 के साथ मल्टीप्लाई होगा. दैट इज 3 × 6 = 18. तो ये हमारा आंसर क्या आ गया? 18. सो 3/6 ऑफ 36 इज इक्वल टू 18. नेक्स्ट इज 2/3 ऑफ अ डजन. डजन एक डजन में कितने होते हैं? 8 डजन है, मतलब एक डजन. ठीक है, एक डजन में कितने होते हैं? टोटल 12 होते हैं. लाइक इफ यू आर परचेसिंग बनानास, सो व्हाट यू टेल, गिव मी टू डजन और वन डजन. सो दैट वन डजन इज इक्वल टू 12. ओके, नाउ वी विल फाइंड 2/3 ऑफ डजन. सो 2/3 ऑफ मीन्स मल्टीप्लीकेशन एंड डजन मीन्स 12. ओके, सो 2/3 × 12 इन थ्री इन द मल्टीपल ऑफ 3, 3 × 4 = 12. सो वी विल डिवाइड दिस. नाउ 2 × 4 = 8. So 2/3 of a dozen, that is 2/3 of 12 is equal to 8. This is the answer. We can also solve like this, like 2/3 of 12. So we can also do like this. 2 × 12 is equal to, that is this 2 and this 12 will be multiplied. 2 × 12 is 24. And then 24, this 3. 24 divided by 3, that is equal to 8. Okay. So there is a two way to solve this. Next is half, that is 1/2 of an hour in minutes. So first you will know in 1 hour, how many minutes are there? 60. 60 minutes are there in an hour. So half an hour. So that is 1/2 of means multiplication of an hour. Hour means 60 minutes. Because we have to find the answer in minutes. That is why we will take here 60. Now here in the multiple of 2, 30 times, 2 30s are 60. Now this 1 × 30 is equal to 30. So 30 minutes is the answer. Okay. Now next we will solve some more questions. Okay. Now here is one, fill in the blanks. We have studied this in this tutorial only. Fraction with same denominator are dashed fraction. So what it is called? In which does like this 1/7, 3/7, 4/7, in which the denominator are same, like 7, 7, 7. Okay. So this type of fraction, what it is called? It is called like fraction. So we have to fill here like fraction. Okay. So fraction with different denominator, in which the denominator are different. Okay, like here 7, 5 and 6, fractions in which denominator are different, it is called unlike fraction. So we will write here unlike fraction. Okay, now we will solve more questions. So this is also based on the types of fraction. Okay, a fraction in which numerator is smaller than the denominator. Example, you can take any fraction in which the numerator is smaller. Numerator मतलब ऊपर वाला जो है fraction का part, वो छोटा है नीचे denominator से. ठीक है, like 3 is smaller than 5. ये हमारा numerator है, ये हमारा denominator. अगर numerator छोटा है, a fraction in which numerator is smaller than the denominator, it is called which fraction? It is called a proper fraction. Okay. Next is a fraction in which न्यूमरेटर इज ग्रेटर दैन द डिनोमिनेटर. अगर न्यूमरेटर बड़ा है, लाइक 5/3. ठीक है, एक एग्जाम्पल हो गया.
फाइव क्या है, न्यूमरेटर है, थ्री मेरा डिनोमिनेटर है, फाइव इज ग्रेटर देन थ्री, कहते ये क्या हो जाएगा फ्रैक्शन इन विच न्यूमरेटर इज ग्रेटर देन द डिनोमिनेटर। ऐसे फ्रैक्शन को क्या बोलेंगे हम लोग, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। नेक्स्ट इज ए डैश नंबर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ अ होल नंबर एंड अ फ्रैक्शन, ठीक है। एग्जाम्पल एक होल नंबर लाइक थ्री वन बाई फाइव, वन बाई फाइव एक मेरा फ्रैक्शन है और थ्री एक होल नंबर है, तो ऐसे कॉम्बिनेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, मिक्स्ड नंबर या फिर मिक्स्ड फ्रैक्शन। सो मिक्स्ड नंबर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ अ होल नंबर एंड अ फ्रैक्शन, ठीक है। और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फिल इन द करेक्ट साइन ग्रेटर देन स्मॉलर देन और इक्वल टू, ये तीनों साइन हमें इस थ्री ब्लैंक्स में पुट करना है, ठीक है। द वैल्यू ऑफ प्रॉपर फ्रैक्शन इज डैस वन, ये ग्रेटर देन वन होगा, लेसर देन वन होगा या फिर इक्वल टू वन होगा, ये आपको पता करना है, ठीक है। द वैल्यू ऑफ प्रॉपर फ्रैक्शन, एक प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है, जिसमें कि हमारा न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से छोटा रहे, ठीक है, टू अपॉन फाइव, ठीक है। एक मेरा क्या है प्रॉपर फ्रैक्शन है, तो ये टू को जब फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये हमारा आंसर जो आएगा वो एक से कम आएगा, दैट विल बी लेस देन वन, ठीक है। तो ये हमारा जो कोई भी प्रॉपर फ्रैक्शन रहे उसका वैल्यू हमेशा लेसर देन वन होगा, ठीक है। नेक्स्ट इज वैल्यू ऑफ इम्प्रॉपर, इम्प्रॉपर में क्या होता है, न्यूमरेटर ग्रेटर होता है डिनोमिनेटर से, लाइक फाइव अपॉन टू, ठीक है। तो फाइव को जब टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर क्या आता है, दैट इज 2.5, ठीक है। तो ये 2.5 तो हमारा वन से बड़ा है, ठीक है। तो कोई भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन रहे उसका वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन वन होगा, जैसे यहाँ पे क्या है 2.5 आया जो कि मेरा वन से बड़ा है, तो ये क्या हो जाएगा, कोई भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन रहे उसका वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन वन होगा। नेक्स्ट इज द वैल्यू ऑफ मिक्स्ड नंबर इज, मिक्स्ड नंबर में क्या होता है, एक होल नंबर होता है और एक एक हमारा फ्रैक्शन होता है, ठीक है, लाइक वन वन अपॉन टू, ये क्या हो जाएगा ग्रेटर देन वन के बाद तो और भी वैल्यूज है, तो ये क्या वैल्यू हो गया, ये ग्रेटर देन वन हो गया, ठीक है। तो कोई भी होल नंबर है कम से कम तो वन तो होगा ही, और उसके बाद जो फ्रैक्शन है तो दैट विल बी द वैल्यू विल बी मोर देन वन, सो द वैल्यू ऑफ मिक्स नंबर इज ग्रेटर देन वन, ठीक है। और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, अब हमारा है कि कन्वर्ट करना, दैट इज चेंज इन टू मिक्स फ्रैक्शन, हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन दिया हुआ है, इम्प्रॉपर को हम लोग मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, और दूसरा में हमारा मिक्स फ्रैक्शन दिया है इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करना है। हम लोग कैसे करेंगे, सेवन अपॉन थ्री, तो ये हम लोग क्या करेंगे, सेवन को थ्री से डिवाइड करना है, दैट इज थ्री टू जा सिक्स एंड रिमाइंडर वन, ये जो हमारा रिमाइंडर है वो हमारा न्यूमरेटर में जाएगा, और ये जो हमारा क्वोशेंट है टू ये हमारा होल नंबर में जाएगा, और ये जो हमारा डिनोमिनेटर है वो एज इट इज सेम उतर जाएगा, ठीक है। ये जो हमारा डिविजर है वो सेम एज इट इज यहाँ पे रहेगा, जो हमारा यहाँ पे है, ठीक है। क्वोशेंट ये हमारा क्वोशेंट यहाँ पे आ जाएगा होल नंबर की जगह, और रिमाइंडर जो हमारा आया वो न्यूमरेटर की जगह, तो ये क्या हो जाएगा, दैट इज थ्री इंटू टू से सिक्स प्लस वन सेवन, ठीक है। तो ये हमारा टू वन बाई थ्री हो गया कन्वर्ट। नेक्स्ट इज 19 अपॉन टू, ठीक है, 19 डिवाइडेड बाई टू, दैट इज टू नाइन जा 18, रिमाइंडर इज वन, ठीक है। तो ये हमारा टू जो है डिविजन एज इट इज टू रहेगा, उसके बाद क्वेश्चन जो हमारा है यहाँ पे क्या है, नाइन, नाइन विल बी इन द होल नंबर पार्ट एंड द न्यूमरेटर विल बी दस रिमाइंडर वन, सो नाइन वन अपॉन टू इज द मिक्स नंबर ऑफ 19 अपॉन टू। नेक्स्ट इज 11 अपॉन फोर, ठीक है, तो 11 को 4 से डिवाइड करना है, 11 डिवाइड बाई 4, 4 टू ज 8, रिमाइंडर मेरा क्या बचा 3, तो यह 4 हमारा डिविजर एज इट इज रहेगा, ठीक है, जो हमारा यहाँ पे क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ होल नंबर में, तो क्वेश्चन हमारा क्या है 2 है, 2 यहाँ पे लिख देंगे, तो रिमाइंडर जो हमारा बचा 3, दैट इज 3 यहाँ पे आ जाएगा, दैट इज सो हम लोग करते कैसे, 4 इंटू टू 8, 8 प्लस 3 दैट इज 11, 11 बाई 4। अभी हम लोग वही काम करेंगे यहाँ पे चेंज इंटू इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, यहाँ पे हमारा क्या है मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया हुआ है, हमें चेंज करना है इम्प्रॉपर में। ये जो हमारा न्यूमरेटर है और होल नंबर पार्ट है, ठीक है, ये दोनों हमारा मल्टीप्लाई हो जाएगा, दैट इज 2 इंटू
4, ये 2 और ये 4, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा प्लस ये जो हमारा न्यूमरेटर है दैट इज 1, ये ऐड होगा डिवाइडेड बाय जो हमारा डिनोमिनेटर दिया हुआ है एज इट इज 2, तो ये क्या हो जाएगा दैट इज 2 × 4 = 8 और प्लस 1 दैट इज 9 डिवाइडेड बाय ये जो हमारा दिया हुआ है दैट इज 2। तो यहां पर भी क्या करेंगे 3 × 3, ये दोनों मल्टीप्लाई करना है 3 × 3 = 9, 9 + 1 ये जो हमारा न्यूमरेटर है वो ऐड होगा, 9 + 1 = 10 डिवाइडेड बाय 3, ठीक है ये जो हमारा 3 है। नेक्स्ट इज 4 × 6 दैट इज 24, 24 + 3 दैट इज 27/4, ठीक है। और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फिगर बेस्ड है, ये क्या है कलर द सेकंड फिगर, ये हमारा सेकंड फिगर को हम लोग कलर करना है, कलर द सेकंड फिगर विद द टू सो द इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, इक्विवेलेंट ये जो हमारा फर्स्ट जो फिगर है इसका जो फ्रैक्शन है वो सेकंड फिगर का भी जो फ्रैक्शन है वो इक्विवेलेंट होना चाहिए, इक्विवेलेंट का मतलब होता है उसके बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या है 1, 2, 3, 4 टोटल 4 पार्ट है, कितना सेडेड है दैट इज 2 सेडेड है, इसका मतलब क्या हो गया 2/4, ठीक है। यहाँ पे क्या है कितने पार्ट है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ठीक है टोटल यहाँ पे 8 पार्ट है, यहाँ पे 4 पार्ट था, 4 में 2 सेडेड था तो 8 में कितना सेडेड होगा दैट इज 2 की जगह 4 हो जाएगा, 4 का डबल 8 हुआ तो 2 का डबल 4 हो जाएगा दैट इज 4/8 होना चाहिए, तो 4 पार्ट जो है वो सेट करना पड़ेगा 1, 2, 3 और ये 4, ठीक है। हम 4 कोई भी पार्ट्स को सेट कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि बस ऊपर वाला करना, हम लोग कोई भी एनी 4 कोई भी 4 पार्ट सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा ये बॉक्स है 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है 6, ठीक है 1, 2, 2 सेडेड है तो 2 out of 6 हमारा सेडेड था, हमारा यहाँ पे कितना बॉक्स है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 और 6 = 12, ठीक है यहाँ पे क्या है 12, यहाँ पे 6 था यहाँ पे 12 हो गया, यहाँ पे 2 सेडेड था यहाँ पे कितना हो जाएगा 4 सेडेड हो जाएगा, डबल हो जाएगा 1, 2, 3, 4, ये 4 क्या करना है सेट कर देंगे, ठीक है तो ये हमारा हो गया 4 out of 12, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है एक्सप्रेस एज इक्विवेलेंट फ्रैक्शन इन द लोएस्ट टर्म, ये सारे फ्रैक्शन दिए हुए हैं इन सबको हम लोग को लोएस्ट टर्म में ले जाना, मतलब डिवाइड करके इतना छोटा कर देना कि फिर वो और डिवाइड ना हो सके, ठीक है हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से हम लोग को डिवाइड करना पड़ेगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का मतलब क्या है हम लोग पढ़े भी है कि सबसे बड़ा नंबर जो इन दोनों नंबर को डिवाइड करता हो एग्जैक्टली, ठीक है तो 14 और 21 ये दोनों कौन से सबसे बड़े नंबर से डिवाइड, इसमें क्या क्या आ जाएगा हमारा 7, तो ठीक है तो 7 से 14 भी डिविजिबल है और 21 भी डिविजिबल है, ठीक है तो 7 से डिवाइड करते हैं 14 / 7, 14 / 7 विल बी इक्वल टू 2 एंड 21 / 7 विल बी इक्वल टू 3, ठीक है अब हमारा क्या हो गया 2/3 आ गया एंड दिस 2 और 3 इज नॉट डिविजिबल बाई एनी ऑफ द नंबर्स, ठीक है कोई अदर देन 1, ठीक है 2 और 3 और भी कोई नंबर से डिविजिबल नहीं है तो ये हमारा क्या हो गया लोएस्ट टर्म हो गया। नेक्स्ट 8/12 को 8 और 12 को हमको डिवाइड करना है ऐसे नंबर से जो कि हम लोग और भी डिवाइड ना कर सके, ठीक है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है 8 और 12 का इट विल बी 4 से डिविजिबल है तो 8 / 4 = 2 एंड 12 / 4 = 3 दैट इज 2/3। योर फोन इज इन फ्लाइट मोड सो आई कांट हेल्प यू विद दैट एट द मोमेंट। ये हमारा 15/25 ये 5 से डिविजिबल है दैट इज 3/5। नाउ क्वेश्चन नंबर 6 कंपेयर द फ्रैक्शन एंड फिल इन द बॉक्स विद ग्रेटर देन और लेसर देन, ठीक है जैसे यहाँ पे लाइक फ्रैक्शन है ठीक है यहाँ पर भी 7 है यहाँ पर भी 7 है तो बस न्यूमरेटर को कंपेयर करना है कि 3 बड़ा है या फिर 5 बड़ा है, 5 बड़ा है तो ये ग्रेटर देन ये ओपन पार्ट जो है ग्रेटर साइड वाला ये उस तरफ हो जाएगा दैट इज 3/7 विल बी लेस देन 5/7 और 5/7 इज ग्रेटर देन 3/7, ठीक है यहाँ पर भी लाइक फ्रैक्शन है 10 डिनोमिनेटर में यहाँ पर 9 बड़ा है या फिर 11 बड़ा है, 11 बड़ा है तो हम कर देंगे दैट इज 11/10 इज ग्रेटर देन 9/10 और वी कैन सी 9/10 इज लेसर देन 11/10। यहाँ पर भी लाइक फ्रैक्शन है दैट इज 13 लाइक फ्रैक्शन है
यहाँ पे 7 है, यहाँ पे 9 है, ठीक है, तो 9 बड़ा है तो ये क्या हो जाएगा ऐसा, दैट इज 7/13 इज लेसर देन 9/13। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसमें ऐड करना, ये फ्रैक्शन का एडिशन है, ऐड गिव द आंसर इन द लोएस्ट टर्म्स, ऐड करना है उसके बाद लोएस्ट टर्म में इसको कन्वर्ट करना, ठीक है। पहले हम लोग देखें ये हमारा क्या है, लाइक फ्रैक्शन है, लाइक मतलब यहाँ पे भी 8 है, यहाँ पर भी 8 है डिनोमिनेटर में, तो क्या हो जाएगा, बस न्यूमरेटर को ऐड कर देना है, ये क्या हो जाएगा 3+1 दैट इज 4, 4 लिख देंगे और 8 हमारा एज इट इज ये उतर जाएगा, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा 4/8। ये हमारा ये भी क्या है, लाइक फ्रैक्शन है, 9 मेरा डिनोमिनेटर दोनों जगह है, तो बस न्यूमरेटर जो हमारा है उसे ऐड कर देंगे, 2+5 क्या होगा दैट इज 7, तो 7/9, यहाँ पे देखेंगे यहाँ पर भी हमारा क्या है लाइक फ्रैक्शन है, तो तीनों को हम लोग ऐड करना है, 1+3 इज 4, 4+2 इज 6, तो हमारा क्या हो जाएगा 6/6, ठीक है। अब क्या करना है, इन लोगों को कन्वर्ट करना है लोएस्ट टर्म, गिव द आंसर इन द लोएस्ट टर्म्स, अब 4/8 है, ठीक है, तो ये 4/8 को हम लोग लोएस्ट टर्म में कैसे करेंगे, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड करके, सबसे बड़ा नंबर जो ये दोनों नंबर्स को डिवाइड करता हो, तो 4 इज डिविजिबल बाई 4 और 8 भी डिविजिबल बाई 4 है, तो हमारा क्या हो जाएगा 4/8 को हम लोग डिवाइड कर देंगे 4 से और 8 को भी डिवाइड कर देंगे 4 से, तो 4/4 इज इक्वल टू 1 और 8/4 इज इक्वल टू 2, ये तो आंसर हमारा लोएस्ट टर्म में क्या आ गया 1/2। हमारा सेकेंड नंबर जो हमारा आंसर आया था 7/9, तो 7/9 में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो 7 को भी डिवाइड करता हो और 9 को भी डिवाइड करता हो, ये हमारा 7/9 ही हमारा हो जाएगा लोएस्ट टर्म, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या, 6/6, तो 6 इज डिविजिबल बाय 6 एंड हियर 6 इज डिविजिबल बाय 6, तो हमारा आंसर हमारा 1 लिख सकते हैं, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, या दोनों को डिवाइड कर दो 6 से, 1/1 जो कि हमारा इक्विवेलेंट है 1 के बराबर, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सब्ट्रैक्ट, मैं यहाँ पे जैसे यहाँ पे एडिशन कर रहे थे यहाँ पे सब्ट्रैक्शन करेंगे, तो यहाँ पे भी क्या लाइक फ्रैक्शन है, लाइक फ्रैक्शन में हमारा क्या होगा, बस यहाँ पे सब्ट्रैक्शन हो जाएगा, 3-1 इज इक्वल टू 2 दैट इज 2/8, ये 8 एज इट इज रहेगा, अब 2/8 है इसको क्या करना है लोएस्ट टर्म में ले जाना, तो ऐसा नंबर जो दोनों को डिवाइड करता हो 2 इज डिविजिबल बाय 2 एंड 8 इज ऑल्सो डिविजिबल बाय 2, तो दोनों को 2 से डिवाइड कर देंगे तो हमारा क्या रहेगा 1/4, दोनों को 2 से डिवाइड कर दिए, और यह 8-3 इज 5/10, ठीक है, तो 5/10 हमारा क्या हो जाएगा दैट इज 5 इज डिविजिबल बाय 5 और 10 इज डिविजिबल बाय 5, दोनों 5 से डिविजिबल है तो ये हमारा क्या हो जाएगा 1/2, 5/5 इज इक्वल टू 1 और 10/5 इज इक्वल टू 2 दैट इज 1/2, हमारा क्या हो गया लोएस्ट टर्म हो गया। 6-3 इज 3/11, ये दोनों में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो 3 और 11 दोनों को डिवाइड करता है, तो ये हमारा 3/11 ही हमारा क्या हो गया लोएस्ट टर्म हो गया, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चंस और ये फ्रैक्शंस का इंट्रोडक्शन पार्ट कंप्लीट हुआ और बहुत सारे क्वेश्चंस भी हमने सॉल्व किया, इन द नेक्स्ट ट्यूटोरियल आई विल अपलोड द नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस फ्रैक्शन दैट इज इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, ये जो हमारा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन जो निकाल रहे हैं इस पे और भी ट्यूटोरियल्स आएंगे, ठीक है। टिल देन प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल एंड सेव टू फ्रेंड, थैंक यू वेरी मच।